Hello students, today we will continue our exercise 2.1, that is insurance. In that fifth sum, a stock worth rupees 7 lakh was insured for rupees 4,50,000. A stock worth rupees 7 lakh, that is property value of stock 7 lakh was insured for rupees 4,50,000. Insured value, that is policy value 4,50,000. Fire burnt stock worth rupees 3 lakh completely, that is loss by fire 3 lakh. Property value is 7 lakh, policy value 4,50,000, and loss by fire is 3 lakh, and damage the remaining stock to the extent of 75% of its value. Damage the remaining stock. Now, what is remaining stock? Remaining stock is that stock which is left after the fire. ये आग लगने के बाद कितना हमारे पास स्टॉक बच गया है, रिमेनिंग स्टॉक. सो प्रॉपर्टी वैल्यू इज 7 लाख एंड लॉस बाय फायर इज 3 लाख. सो 7 माइनस 3, 4 लाख, ये हमारा रिमेनिंग स्टॉक है. अभी ये जो 4 लाख है, इसका भी वैल्यू 75% क्या हो गया, डिक्रीज हो गया, डैमेज हो गया. तो यहां पे लिखेंगे डैमेज value of stock equal to 4 lakh into 75%. 3 lakh जो हमारा loss हुआ है fire की वजह से, and remaining stock that is 4 lakh, उसका value भी क्या हो गया, 75% decrease हो गया. तो ये जो value decrease हो गया, वो भी क्या है हमारे लिए, loss. 75% of 4 lakh, 0 0 cancel. 75 into 4, answer will be 3 lakh. Therefore, total loss due to fire 3 lakh, जो पहले का loss है वो, plus ये जो damage हो गया हमारा value, वो भी क्या है हमारे लिए, loss. So, total loss will be 6 lakh. Now, we have to find claim. Claim. Formula of claim is policy value upon property value into loss. Policy value 4,50,000, property value 7 lakh into loss 6 lakh, total loss 0 0 0 0 0 0 0, ये cancel. 45 into 6, 2 lakh. 45 into 6, 270, and 0 0 0 0 divide by 7. 7 से divide करेंगे, 7 3 are 21, 6 0, 7 8 are 56, 4 0 7 5 are 35, 5 0, 7 7 are 49, 10, 7 1 are 7, 30, 7 4 are 28, 20, 7 2 are 14, 60, 7 8 are 56. So total claim under this policy is rupees 3,85,714.28. Sum number 6. A cargo of rice was insured at 0.625% to cover 80% of its value. A cargo of rice was insured at this 0.625 is rate of premium. Rate of premium equals to 0.625
परसेंट टू कवर 80% ऑफ इट्स वैल्यू. 80% दिस परसेंट इज गिवन फॉर पॉलिसी वैल्यू, बट हियर इन दिस क्वेश्चन प्रॉपर्टी वैल्यू इज नॉट गिवन. सो वी हैव टू अज्यूम लेट द प्रॉपर्टी वैल्यू बी एक्स. लेट द प्रॉपर्टी वैल्यू बी एक्स. देयरफॉर नाउ वी कैन कैलकुलेट पॉलिसी वैल्यू. That is 80% of property. 80% into x. 0, 0, 4. 2, 4 za, 2, 5 za. This is policy value. First, rate of premium is given 0.625%. Property value is not given in the question. So we assume that property value is x. Policy value is calculated on property value. So 80% of property, that is 4x upon 5. The premium paid was rupees 5250. Premium amount. We are given premium amount, that is 5250. Now formula of premium is rate of premium into policy value. Premium is 5250, rate of premium is 0.625% into policy value is 4x upon 5. 5250 equals to 0.625%, percent it means upon 100, into 4x upon 5. 5250, ये 100 and 5 दोनों नीचे, यहां पे आएंगे तो ऊपर, that is multiply हो जाएगा upon 0.625 यहां पे नीचे denominator एंड 4 भी यहां पे डिनोमिनेटर में इक्वल टू x. x इक्वल टू 4 1 4 25. यहां पे 5250 25 5 पॉइंट के बाद तीन नंबर तो ऊपर 3 0 ऐड करना है. डिनोमिनेटर में हो जाएगा 625. x इक्वल टू 25 1 25 into 25 25 1 25 2 that is 200. Now 525 into 2 5 3 0. 2 5 10. 2 2 4 5 and 2 5 10, that is 10,50,000. Therefore property value is rupees 10,50,000. Now in question it is given that the price of rice is rupees 20 per kg. Price of rice is rupees 20 per kg. Find the quantity of rice in kg in the cargo. Now the price of rice is rupees 21 per kg, and now I want to find the quantity of rice in kg. Quantity of rice in kg, so here quantity of rice equal to mera ye jo total property amount hai 10,50,000, ye amount ko divide by mein kya kar dunga, price per kg. टोटल प्राइस 10,50,000, उसको हम प्राइस पर केजी, 1 केजी राइस का प्राइस कितना है 21, तो उससे हम डिवाइड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, टोटल क्वांटिटी ऑफ राइस इन केजी. सो आंसर 21 21 1 and 21 into 5 करेंगे, 21 into 5, तो आंसर आएगा 105. 21 into 5, 5 1 5, 5 2 10.
सो 21 × 5 10 105 एंड 0000000 सो 50,000 kg राइस वॉज देयर इन अ कार्गो. इन लास्ट यू हैव टू राइट द स्टेटमेंट देयरफॉर इन अ कार्गो देयर वर 50,000 kg ऑफ राइस. सम नंबर 9, अ प्रॉपर्टी वर्थ ₹4 lakh इज इंश्योर्ड विद 3 कंपनीज. प्रॉपर्टी वर्थ ₹4 lakh दैट इज प्रॉपर्टी वैल्यू 4 lakh इज इंश्योर्ड विद 3 कंपनीज ए बी एंड सी. द अमाउंट इंश्योर्ड विद दिस कंपनीज आर ₹1 lakh 60, 1 lakh एंड 1 lakh 40 रिस्पेक्टिवली. फाइंड द अमाउंट रिकवरेबल. Find the amount recoverable. This amount recoverable is claim. Amount recoverable, it means claim. Find the claim from each company in the event of loss to the extent of ₹9,000. Loss equal to 9,000. Now here claim from company A. Claim. Formula of claim is policy value upon property value into loss. In company A, policy value is ₹1,60,000. Property value is 4 lakh and loss is 9 lakh. 0000 0000 0000 0 0 4 1 4 4 9 4 36 00 3600. Same for company B. Claim from company B. Again same formula. Policy value upon property value into loss. Now in company B, policy value is ₹1 lakh, property is 7 lakh and loss is same 9,000. Property value is 4 lakh. 0, 0, 0, 0, 0, cancel. 4, 2's are 8, 4, 2's are 8, 5's are 0, 2, 2, 5, 0. And same for company C. Claim from company C equal to, now I am not writing this formula, I am directly calculating it. 1,40,000 is policy value, property is 4 lakh and loss is 9 lakh. This property value and loss is same for all this company, for company A, B and C. 0000 cancel this 0. 4 1s are 4 2s are 8 4 2s are 8 and 4 5s are 14 5s are 70 14 2s are 28 plus 7 35 28 plus 3 31 3150. इट इज़ वेरी सिंपल. प्रॉपर्टी वैल्यू कॉमन है सबके लिए, लॉस भी कॉमन है सबके लिए, सिर्फ पॉलिसी वैल्यू क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है. यहाँ पे कंपनी ए में 1,60,000, कंपनी बी में 1 lakh एंड कंपनी सी में 1,40,000. सम नंबर 10, अ कार वैल्यूड एट ₹8 lakh इज इंश्योर्ड फॉर 5 lakh. अ कार वैल्यूड एट ₹8 lakh, 8 lakh इज प्रॉपर्टी वैल्यू of car that is 8 lakh. Policy value is given 5 lakh. Remember this, the greatest value in question is always a property value. यहाँ पे भी 8 lakh जो है वो property value होगा, 5 lakh है वो policy value. The rate of premium is 5% less 20%. Rate of premium equal to 5% less
20%। यहाँ पे देखो अभी ये क्या है, 5% लेस 20%, 5% उसे हम 5% ही रखेंगे, लेस लेस मीन्स माइनस 20%, 20% इट मीन्स 20/100। लेकिन ये जो 20% है वो 20% किसका रहेगा, 5 का ही। ये जो आगे दिया है 5% लेस 20%, तो ये जो 20% हम कैलकुलेट करते हैं एवरी टाइम, फॉर एग्जाम्पल 5% दिया तो 5/100 इंटू, 6% दिया तो 6/100 इंटू, तो यहाँ पे भी 20% है, तो ये 20/100 इंटू, ये मल्टीप्लाई क्या होगा यहाँ पे, तो मल्टीप्लाई होगा यही नंबर 5 जो आगे दिया है वो। सपोज यहाँ पे 8 है तो मल्टीप्लाई बाय 8, 10 है तो मल्टीप्लाई बाय 10, 5% माइनस 0 0 2 1 2 5 5 1, आंसर आया 1, और ये परसेंट था तो परसेंट ही रहेगा। 5% माइनस 1%, 5% माइनस 1% आंसर इज 4%। इट मीन्स रेट ऑफ प्रीमियम इज एक्चुअली 4%, लेकिन उन लोग ने जो क्वेश्चन में दिया है वो घुमा फिरा के दिया 5% लेस 20%, तो ये 5% का 5 ही कॉपी करना है नीचे, लेस मीन्स माइनस, 20 मीन्स 20/100, परसेंट आया मतलब हमेशा हम मल्टीप्लाई करते हैं, तो मल्टीप्लाई करना है 5 को ही, जो आगे नंबर रहेगा उसको ही मल्टीप्लाई करना है। रेट ऑफ प्रीमियम इज 4%। हाउ मच विल द ओनर बेयर इंक्लूडिंग द प्रीमियम इफ वैल्यू ऑफ द कार इज रिड्यूस्ड टू 60% ऑफ इट्स ओरिजिनल वैल्यू। नाउ फर्स्ट वी हैव टू फाइंड प्रीमियम, प्रीमियम इक्वल टू पॉलिसी वैल्यू इंटू रेट। पॉलिसी वैल्यू इज 5 लाख एंड रेट इज 4%, 4% 0 0 0 0, 5 4 20, दैट इज 20,000, प्रीमियम हो जाएगा 20,000। How much will the owner bear including the premium if value of the car is reduced to 60% of its original value? ये जो इसका original value है 8 lakh, वो reduce हो गया है अभी 60% तक, to 60%. So here reduced amount of car equal to 8 lakh into 60%, 0 0 0 0, 8 6 48 एंड 40, 4 lakh 80। तो ये जो 4 lakh 80 अमाउंट आया है हमारा, वो क्या है, रिड्यूस्ड अमाउंट ऑफ कार। इसका मतलब सपोज ये बार 100%, ये जो 100% वैल्यू है ये वैल्यू है 8 लाख, ये 100% जो वैल्यू है वो 8 लाख। अभी ये कार का वैल्यू रिड्यूस हो गया टू 60%, रिड्यूस्ड टू 60%, इट मीन्स यहां तक रिड्यूस्ड टू 60%। तो ये जो मैंने शेड किया है ये क्या है, रिड्यूस्ड अमाउंट। ये 40% जो अपर बार है 40%, ये मेरा क्या है, रिड्यूस्ड अमाउंट। इट मीन्स 8 लाख फुल 100% वैल्यू कार का, और ये जो हमने कैलकुलेट किया 8 लाख का 60%, 4 लाख 80, ये है 4 लाख 80,000। तो पहले मेरे कार का वैल्यू था 8 लाख, अभी मेरे कार का वैल्यू हो गया 4 लाख 80। पहले कार का वैल्यू 8 लाख, अभी न्यू वैल्यू हो गया 4 लाख 80। तो मेरा लॉस कितना हुआ, लॉस के लिए मैं क्या करूंगा, माइनस 8 लाख माइनस 4 लाख 80। वापस देखते हैं क्वेश्चन में दिया है, हाउ मच विल द ओनर बेयर इंक्लूडिंग द प्रीमियम इफ द वैल्यू ऑफ कार इज रिड्यूस्ड टू 60%। कार का वैल्यू यहां पे था पहले 100% पे, अभी वो रिड्यूस्ड टू, मतलब कहां तक रिड्यूस हुआ, 60% तक रिड्यूस हो गया। तो ये रिड्यूस्ड अमाउंट है, ये जो 40% है वो रिड्यूस्ड अमाउंट। तो 8 लाख पे पहले मैंने कैलकुलेट किया 60%, दैट इज 4 लाख 80। माय ओल्ड वैल्यू ऑफ कार इज 8 लाख,
एंड नाउ न्यू वैल्यू ऑफ कार इज 4,80,000। तो मेरा लॉस कितना हुआ, ये दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है, तो वो जो डिफरेंस है वो मेरा हो जाएगा लॉस, दैट इज 3,20,000। ये मेरा हो गया लॉस। एंड नाउ क्लेम, पॉलिसी वैल्यू अपॉन प्रॉपर्टी वैल्यू इनटू लॉस। पॉलिसी वैल्यू, पॉलिसी वैल्यू इज 5,00,000, प्रॉपर्टी वैल्यू इज 8,00,000 एंड लॉस 3,20,000। 0,00,000, 8,1,00,000, 8,4,00,000 एंड 5,4,00,000, 2,00,000। टोटल अमाउंट जो हमें एज अ क्लेम मिलेगा वो है 2,00,000। लेकिन क्वेश्चन हमारा क्या है, हाउ मच विल द ओनर बेयर, ओनर को कितना बेयर करना पड़ेगा लॉस, और ओनर के लिए वो लॉस टोटल कितना है। तो यहां पे मैं लिखूंगा लॉस इंक्लूडिंग प्रीमियम, इंक्लूडिंग प्रीमियम। तो अभी मेरा टोटल वैल्यू, सॉरी टोटल लॉस, मेरा टोटल लॉस है 3,20,000। कितना मेरा लॉस है, 3,20,000। 3,20,000 में से मुझे क्लेम कितना मिल गया, वापस पैसा कितना मिला इंश्योरेंस कंपनी से, 2,00,000। टोटल लॉस 3,20,000, मुझे इंश्योरेंस कंपनी से क्लेम मिला है 2,00,000, प्लस क्वेश्चन में दिया है हाउ मच विल द ओनर बेयर इंक्लूडिंग द प्रीमियम, मतलब हमने जो प्रीमियम पे किया था, प्रीमियम हमने कितना पे किया था कंपनी में, 20,000। वो 20,000 भी मुझे यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। मैंने कंपनी में ऑलरेडी 20,000 पे किया था, मतलब ये मेरा क्या है, खर्चा एक्सपेंस 20,000 मैंने इंश्योरेंस कंपनी में पे किया, 3,20,000 मेरा क्या हो गया लॉस, और मुझे इंश्योरेंस कंपनी से क्लेम मिला, वापस रिफंड मिला, कितना रिफंड मिला है, 2,00,000। इसलिए वो 2,00,000 में क्या करूंगा, माइनस, और प्रीमियम मैंने पे किया है, मेरा एक्सपेंस था, तो मैं क्या करूंगा, ऐड 3,20,000 प्लस 20, 3,40,000, 3,40,000 में से 2,00,000 जाएगा तो 1,40,000। ये इन टोटल लॉस जो ओनर को बेयर करना है, दैट इज 1,40,000।